एक गहरे जंगल में, जहाँ प्राचीन पेड़ विंड को हवा में रहस्य बताते थे, एक भालू नामक विलो ने रहा। विलो अन्य भालुओं की तरह नहीं थी। उसका दिल गर्मियों की बारिश की तरह नरम था और उसकी आंखों में युगों की ज्ञानवर्धकता थी। प्रतिदिन विलो जंगल में घूमती, उसके पंजे धरती पर नरमी से चलते, उसके बाल सूर्य की किरणों को पकड़ते। लेकिन उसकी धीमी व्यवहार में एक आकांक्षा थी। उसको एक दोस्त की चाह थी, किसी के साथ जंगल की सुंदरता को साझा करने की, किसी को जो उसकी चुप भाषा को समझता। एक दिन जब सूर्य आकाश में लोगा हुआ और जंगल शांत हो गया, विलो एक चोटिल पंछी को पाया। उसका पंख टूट गया था और वह वन के फर्श पर असहाय लेटा हुआ था, मदद के लिए दुर्बलता से चींटियों की चहक रही थी। दया में प्रेरित होकर विलो ने धीरे से पंछी को अपने बड़े पंजे में उठाया, उसे अपनी छाती के करीब धारण किया। सावधानी से कदमों से उसने पंछी को एक छुपे हुए ग्लेड में ले जाया, जहां उसने पत्तियों और छाले का एक घोंसला बनाया। दिन प्रतिदिन विलो ने पंछी की देखभाल की, उसे बेरी खिलाकर और अपनी मृदु गरजने की लगातार सहानुभूति के साथ संभाला। और जब पंछी ठीक हो गया, तो उनके बीच एक बंधन बना जो प्रजाति की सीमाओं को पार करता था। जैसे दिन महीनों में बदल गए, विलो और पंछी अभिन्न हो गए। वे मिलकर जंगल की खोज करते थे, भालू के धीरे चाल को पंछी की कलम के सौम्य उड़ान के साथ मिलाते। और शांत पलों में वे एक साथ बैठते थे, बिना शब्दों के कहानियां साझा करते, उनके दिलों को करुणा और समझ की एक बांधन वार्ताना करते हुए। लेकिन जैसे मौसम बदलता और सर्दी की ठंड जंगल में घुस जाती, पंछी अशांत हो गया। उसके पंख ठीक हो गए थे और प्रवास का आह्वान उसके हृदय की तारों को खींच रहा था, जो उसे नर्म भालू से दूर खींच रहा था, जिसने उसके जीवन का